ऑर्डर किया था ऑडियो ऑडियो किट इलेक्ट्रॉनिक वर्क के नाम वाला अमेज़न से, जो आज आया है। इसको मैं ओपन करता हूँ अभी। ये ऐसा है अंदर से, देखो ये हीटसिंक बराबर दिया हुआ है। उसके मॉसपेट पे बीच में जगह भी उसने रखी हुई है। हीटसिंक भी काफ़ी हैवी दिया हुआ है, अच्छा दिया हुआ है। पीछे रजिस्टर दिए हुए हैं। ये स्पीकर के लिए जगह दिया हुआ है। कैपेसिटर तो वही दिए हैं, 47 UF 50 वाट के कैपेसिटर दिए हुए हैं। और साथ में ये प्री एम्पलीफायर दिया हुआ है। कोई सील्ड वायर यूज़ किया हुआ नहीं है, रेगुलर सभी वायर यूज़ किए हैं। अगर सील्ड वायर होते तो बहुत अच्छा था, लेकिन ये परफेक्ट 3 महीने की उसका वारंटी है। पीछे कोई वायर सोल्डर किया हुआ नहीं है, इतना अच्छा किया है। सोल्डर करने का कोई झंझट नहीं है उसमें। हीटसिंक का साइज बहुत बड़ा दिया हुआ है। उसका मैंने 2300 रुपीज़ पे किया है। प्राइस भी बहुत है। उसका साउंड क्वालिटी चेक करेंगे कैसा है। ये अच्छा यूज़ किया है। रेक्टिफायर अच्छा दिया हुआ है उसका। और साथ में नोट दिया हुआ है, एनी डाउट प्लीज़ कॉल दिस नंबर। उन्होंने 30 वाट का 10 एम्पियर का ट्रांसफार्मर यूज़ करने को बोला है। और रेड, ब्राउन और ब्लैक। ब्राउन है वो 0 है, ग्राउंड है। ब्लैक 30 वाट है, रेड 30 वाट है। मेरे कहने से ये होगा। ये 3 वायर के बारे में उन्होंने बताया है। वायर क्वालिटी ठीक है। सील्ड वायर यूज़ किया होता तो बहुत अच्छा था। उसमें कोई LED बल्ब नहीं दिया हुआ है। उसका साउंड तो बाद में चेक करेंगे। ये 2 वायर USB MP3 किट लगाने के लिए हैं। ये 3 वायर ऑडियो के लिए दिए हुए हैं। USB से ऑडियो लेके इसमें इनपुट देने के लिए बनाए हुए हैं। ये 3 पावर सप्लाई के लिए हैं। बाकी सब ये भी ऑडियो के लिए दिए हुए हैं। 3 वॉल्यूम कंट्रोल दिए हैं। ठीक है, देखते हैं। ये अभी सब सेट कर दिया है। उसमें ये आउटपुट दिया है ऐसे। USB का कार्ड USB डिस्प्ले वाला भी नहीं लगाया, MP3 डिस्प्ले वाला। इसमें मैंने 28028 6 एम्पियर का ये ट्रांसफार्मर लगाया हुआ है। ग्राउंड वाला है, गर्म नहीं होता वो वाला। और बाकी तो जो सेटअप है वही सेटअप है। और उसमें ये यहाँ स्पीकर के वायर लगा दिए हैं ऐसे, उसमें ये कवर हो जाता है। ये उसके 4 ट्रांजिस्टर है, जो BD ट्रांजिस्टर बोलते हैं उसकी जगह पर उसने दूसरे ट्रांजिस्टर लगाए, लेकिन अच्छे हैं। ये वॉल्यूम है, ये बास है, ये ट्रबल है। और ये मैं 2 स्पीकर है, उसके ऊपर आवाज़ का ट्राई लूँगा कैसा आवाज़ आता है, मैं आपको सुनाऊँगा। ऐसे तो दिखने में अच्छा है। उसका भी आवाज़ चालू करता हूँ।
ऐसा उसका आवाज़ है, अच्छा है आवाज़ अच्छा है। बॉक्स में जब स्पीकर बॉक्स में लगेंगे तो बहुत अच्छा आवाज़ आएगा। अभी मैंने खुले ही रखे हैं, अच्छा बनाया हुआ है, मुझे कोई कंप्लेन नहीं है, अच्छे पार्ट भी यूज़ किए हुए हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग।